Hello everyone, welcome my channel. So today's video we will check the engine of the Toyota Innova Crysta. So this is the facelifted variant. As the car has run 30,000 km, more than 30,000 km, and it is almost 1 year old. So 30,000 service hasn't been done. So ये 30,000 की सर्विस से पहले वाले हम चेक करेंगे इसका इंजन नॉइज क्या है. तो ये फेसलिफ्ट, दिस इज द फेसलिफ्ट इनोवा क्रिस्टा BS6 वाली जो 2021 में लॉन्च की थी फेसलिफ्ट मॉडल. तो ये वही है. सो करते हैं इसका चेक. ये 2.4 डीजल वेरिएंट है. सो अब वी विल चेक द इंजन नॉइज ऑफ टोयोटा इनोवा क्रिस्टा. पहले कार के अंदर से करते हैं. सो ये है इसकी इंजन नॉइस. अंदर तो थोड़ी बहुत कम है. अंदर तो इतना पता नहीं लग रहा है, थोड़ी आ रही है बट कम है डीजल के हिसाब से. ठीक. और अगर हम विंडो खोल लेते हैं, एसी चलाते हैं, डीजल एस में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता. सुबह फील नहीं होता. अगर हम बाहर उतर के देखें तो ये इसकी इंजन नॉइस. एक बार फिर से मैं आपको स्टार्ट करके आई विल शो यू स्टार्ट करके कि बाहर से कितना नॉइज आता है. इंजन नॉइज थोड़ी तो है बट 2.4 लीटर का इंजन है तो उसके हिसाब से तो ठीक है. बट अगर हम कंपटीशन की बात करें इनोवा क्रिस्टा की, तो सफारी, हेक्टर, XV700 में तो बहुत ही कम है. तो उनसे तो ज़्यादा ही है. इंजन भी थोड़ा बड़ा है बट आपको वाइब्रेशंस बहुत होती है, फील होती है कार में. खड़ी कार पे एक ही गियर कितना वाइब्रेट करता है, और जब स्टार्ट होती है तो आपको कितनी बार दिखाया है कि गियर पूरा वाइब्रेट. सो दिस इज द वेरी ओल्ड प्रॉब्लम टोयोटा क्रिस्टा. द गियर vibrates. There is no other vibration in the car but on the gear. So this was the video देखने के लिए थैंक यू सो मच. एंड तो नॉइस थोड़ी सी बाहर से अंदर इतना नहीं पता चलता. तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.